आदाब, नमस्कार। आपने टीवी पे खूब सुना होगा कि खांसी है क्या। मैं आगे के नहीं बोलूंगा क्योंकि किसी के जो ट्रेडमार्क और जो रजिस्टर्ड है उसमें जो है कोर्ट कचहरी के जो है मैं चक्कर नहीं जाना चाहूंगा। छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश का ये मामला है और राजस्थान का मामला है और कई लोग जगह पर जो है लोगों को पता नहीं है वास्तविक में जो है ट्राइबल एरिया में कुछ दिक्कतें आई हैं जो मेन शहरी एरिया में जो है इसके कोई उतना दिक्कत नहीं है। दोस्तों, मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में एक प्रवीण सोनी नाम के डॉक्टर की अरेस्ट हुआ है। ये सरकारी अस्पताल का है। मध्य प्रदेश में 11 बच्चों के मौत हो चुका है, ये कंफर्म है। और राजस्थान में 5 बच्चों के, महाराष्ट्र में कुछ बच्चों के, ये कंफर्म नहीं है। लेकिन दिल्ली, उत्तर प्रदेश, पश्चिम उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा की कुछ कुछ जगह पर जो है इसका रिपोर्ट आई है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है, इसलिए मैं इसको कहना उचित नहीं समझूंगा। मध्य प्रदेश का जो छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट अजय पांडे सुपरिटेंडेंट पुलिस, उनका कहना है कि जो अजय सोनी नामक का जो पीडियाट्रिशियन है, बच्चों के स्पेशलिस्ट, खास करके उनको पकड़ लिया है और तमिलनाडु का श्रीसन फार्मास्यूटिकल, उनके खिलाफ एफआईआर यानी कि पंचनामा हो चुका है। बीएनएस भारतीय न्याय संहिता धारा 105, 276, 276 सेक्शन 27A ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट्स के तहत। दोस्तों, बात यहां पर नहीं है कफ सिरप कोई बुरा चीज नहीं है। कफ सिरप, अगर खांसी होगा और उस कफ सिरप में एपीआई यानी कि एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स कहां से आता है, ये सब आप सबको पता है। आपको ये भारत में नहीं बनता है, चाइना में बनता है। और उस कफ सिरप पे जो जितने कंटेंट्स, जो जितने क्लेम है, उतने क्लेम जो है जेनरिक और ब्रांडेड दोनों में लिखा हुआ होता है और क्लेम है वास्तविक में। उसके साथ एक प्रिजर्वेटिव यानी कि उस मेडिसिन का, उस एपीआई का जो प्रिजर्वेटिव जो है, मैं शुद्ध भाषा में बोलूंगा, यानी कि उस मेडिसिन का उस लाइफ होता है, लाइफ यानी कि 1 साल का है, 2 साल का है, 3 साल का है। उस केमिकल का दोनों केमिकल को मिला करके अगर बोतल के अंदर डालेंगे या उसको इंजेक्शन जो वाइल्स के अंदर डालेंगे या उसका बोतल के अंदर डालेंगे, उसमें एक प्रिजर्वेटिव होता है, ग्लिसरीन टाइप की, उसके बाद सैक्रिन टाइप की एक किस्म की। उसमें जब कफ सिर्फ खांसी का जो दवाई होता है, पीने वाला सिरप होता है, और सिरप सिरप की मतलब सीधा सीधा होता है, उसमें चीनी के घोल होता है। दोस्तों, उसमें पाया गया है जो इंडस्ट्रियल यूज, जो उद्योग यानी कि इंडस्ट्री, मतलब समझो कि जो गाड़ी चलाते समय जो ब्रेक फ्लूइड होता है, उसके अंदर जो एक फ्लूइड होता है, वो भी एक किस्म का उस प्रिजर्वेटिव के नाम पर डाला गया। दोस्तों, फार्मास्यूटिकल्स कंपनी आज से कुछ महीने पहले, कुछ साल पहले, गुजरात का कुछ कंपनियां जो है अफ्रीका, साउथ अफ्रीका में सैकड़ों बच्चों के जो मौत की कहानी आपने सुना है। सुना नहीं तो फिर आपका मेमोरीज खराब है, या आप सुनना नहीं चाहता है,
या आपका मेमोरी कमजोर है, याददाश्त कमजोर है। दोस्तों, हमारा भारत में फ्रॉड, दो किस्म की धंधा, बदतमीजी। अब खाने पीने में भी, अब रास्ते में भी देखिए, रोड किनारे धूल उड़ रहा है। मैं बहुत ही सरल भाषा में मैं समझाने की कोशिश करूंगा। होटल में जो है, रेस्टोरेंट में जो है, जो आपकी जो पनीर, आपकी जो खाने पीने की चीजें, आपके समोसा, आपकी जो मापदंड जो होता है, इंटरनेशनल मापदंड, ये हाइजीन सबसे बड़ी चीज, यानी कि साफ सफाई, उसके बाद आपकी इंटेंशन, सब कुछ पैसे कमाने की बात नहीं होता है। मैं कोल्ड ड्रिंक कंपनी की जो कोल्ड ड्रिंक की जो सेरसन श्रेयसन फार्मास्यूटिकल चेन्नई की जो कंपनी जो है, उसके अगेंस्ट में जो है उसने कंप्लेन तो लॉज कर लिया है। कंप्लेन यानी कि पंचनामा तो हो गया, लेकिन बात यहाँ पर नहीं होता है। भारत में जो है, अब कितने भी आप ये देखिए, आपने कहीं बार जो है रास्ते पे जो है आपने देखा होगा, आपने चोरी छिपे जो है वो कैमरे पे लेते हुए अब गोलगप्पे की क्या इसे बना रहे हैं। अब जो खाने पीने के सामान, समोसा कैसे बनाते हैं, आपने कहीं वीडियो देखा है। रोड पे जो है भंडारा चलता है। शादी ब्याह में जो है आपके पास जो कैटरिंग वाला आता है, यहाँ सिगरेट पी रहा है, ब्रश कर रहा है, उसके बाद वो पता नहीं वो कपड़े कैसे पहन रखा है, और जो है वो आलू सब्जी जो सब कुछ काट कूट करके आपको जो खाना खिला रहा है। क्या इसकी कोई मापदंड होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? या उनकी मानसिक स्तर जो इतने गिरे हुए हैं, बनाने वाला कैसे है और खाने वाला भी कैसे है? दोस्तों, मैं सही सही बताता हूँ, मैं शादी ब्याह में कभी जाकर के मैं खाना नहीं खाता हूँ। मैं होटल में भी बहुत कम, रोड किनारे जो मैं बहुत लिमिटेड जगह पर खान पान मेरा जो है होता है। मैं आम शादी ब्याह, उसके बाद मैं किसी जो है लोकल जो पार्टी रोटी जो है उसमें मैं बहुत कम जाता हूँ। जाता जरूर हूँ लेकिन खाता नहीं। मैंने देखा, मैंने कई बार देखा है कि उनकी स्टैंडर्ड जो है बहुत सब स्टैंडर्ड है, और लोग जो है बड़ी चाव से खाता है उसको। मैन्युफैक्चरर जानता है आपके स्टैंडर्ड, आपकी हैसियत, आपकी औकात क्या है। उसकी वजह से मैन्युफैक्चरर या जो कैटर जो खाना बनाते हैं, आपको इस तरीके से खाना बना करके देते हैं। सशक्तता बहुत जरूरी है। एफएसएसआई की सर्टिफिकेट कहते हैं जरूरी है। ड्रग लाइसेंस की बात कहते हैं जरूर है, लेकिन मेंटेन कैसे? क्योंकि वहां पर जो बैठे हुए जो अधिकारियां, जो इंस्पेक्टर जो है, वो सबके तो बात नहीं कहूंगा, कुछ लोग जो है इससे ऊपर जो करप्ट है। एक ड्रग लाइसेंस लेने के लिए आपको करीब करीब 50,000 रुपए की जरूरत होता है। एक एफएसएसआई अगर आप जानकारी नहीं हो, किसी दलाल से ले हो, अब एफएसएसआई के सर्टिफिकेट होने के बावजूद भी आप बनाते कैसे हो? अपने त्योहार के समय पर कहीं नकली पनीर, नकली दूध, नकली मावा, ये सबसे ज्यादा उत्तर भारत में होता है जहां हिंदी बेल्ट है। तो दोस्तों, बात, मैं ये सारी चीजें जो है देसी भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा था, और उस कफ सिरप में और जहरीली उसमें प्रिजर्वेटिव उसमें पाया गया था। उन बच्चों की कफ सिरप
जो जो बच्चों को जो पिलाया गया था उनमें जो किडनी फेलियर के सबसे ज्यादा कॉमन जो वो था किडनी फेल हो गई, उसमें जो प्रिजर्वेटिव था वो ब्रेक फ्लूइड, गाड़ी के जो जो ब्रेक लगाने वाला उसमें एक फ्लूइड लगता है, वो फ्लूइड उस कफ सिरप में पाया गया है। तो दोस्तों उन बच्चों की 16 बच्चों की मौत तो कंफर्म है, और दिल्ली, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के लगे हुए दिल्ली, मतलब यानी कि आउटर दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र में कुछ केसेस पाया गया है। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। अब छोटे बच्चों को कफ सिरप तो मुझे ऐसे लगता है कि देना ही नहीं चाहिए, आप मैक्सिमम अवॉइड कीजिए। और जो डॉक्टर जो यानी कि बंगाली डॉक्टरों के पास तो मुझे ऐसे नहीं लगता कि आपको जाना चाहिए। इवन जो केमिस्ट जो है, केमिस्ट यानी कि केमिस्ट काउंटर में जो बैठते हैं उनके पास कोई नॉलेज नहीं होता, ये डिस्पेंसर होते हैं। मैं फिर कह रहा हूं, जो केमिस्ट जहां पर जो बैठे हुए केमिस्ट है ये डिस्पेंसर है। असली केमिस्ट यानी कि बी फार्मा या एम फार्मा कोई नहीं है वहां पर। वहां पर उनके जो मेडिसिन के जो डिस्पेंसिंग एक्सपीरियंस होता है, यानी कि दवाई प्रेस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है, वो आपका ग्राहक को देने का उसके उतनी से उसकी क्षमता है। और कहने का मतलब है कि इसमें डॉक्टर ने लिखा हुआ कि पैरासिटामोल, पैरासिटामोल के कई ब्रांड होता है, अगर वो ब्रांड नहीं तो ये ब्रांड, ये ब्रांड नहीं तो वो ब्रांड, इस तरीके को उसके पास देने का, उसका डिस्पेंसिंग करने का, यानी कि उस स्टोर से निकाल करके ग्राहक तक देने का, ग्राहक से पैसे लेने का उतनी क्षमता है। पर उस केमिस्ट या इवन एम फार्मा, पीएचडी फार्मा जो डॉक्टरेट डिग्री ले रखा उनके पास वो क्षमता नहीं है, दैट दे कैनॉट, इवन द एम फार्मा डॉक्टरेट पीएचडी करने वाला जो डॉक्टर एम फार्मा जो है उनके पास वो इतना कैपेसिटी नहीं है बुखार या खांसी होने के बाद क्या डायग्नोसिस करना है, डायग्नोस करने के बाद क्या दवाई देना है, उनके पास वो नॉलेज नहीं है। ये गलतियां नहीं करना है मेरा प्यारे दोस्त, मेरा प्यारे जो दर्शक। इसके कारण क्या है कि जो डॉक्टर जो होता है उनको डायग्नोसिस करने का उनके पास एटोनॉमी, फिजियोलॉजी, उसके बाद 5 साल के उनके एमबीबीएस, बैचलर ऑफ सर्जरी मेडिसिन, ये जो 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 5 साल की जो सीख करके आया है उसमें ये उनको ये सिखाता है कि आपको कैसे डायग्नोसिस करना है, डायग्नोसिस के बाद, डायग्नोस करने के बाद कैसे उस मेडिसिन को उस पेशेंट के पास अप्लाई करना है, एडमिनिस्ट्रेट करना है, वो सिखाते हैं। अब जो एम फार्मा, बी फार्मा, डी फार्मा, जो डी फार्मा का मतलब है कि मेडिसिन डिस्पेंसिंग तक की उनकी हैसियत है। हाँ, एक डिप्लोमा होता है उसके पास, एक फार्मेसी दुकान यानी कि केमिस्ट की दुकान खोलने का उसके पास डिप्लोमा होता है। बी फार्मा का मतलब होता है कि जो मेडिसिन बनाने का जो फैक्ट्री तक उसकी जो है उसकी सीमित रहता है। और जो एम फार्मा जो है वो एकेडमिक फील्ड पे चले जाता है और रिसर्च फील्ड पे चले जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो डॉक्टर्स जो होता है उसकी अलग अलग फील्ड होता है। पीडियाट्रिशियन होता है, पीडियाट्रिशियन में भी एक नियोनेटोलॉजिस्ट सुपर स्पेशलिस्ट होता है। जैसे दिल की बीमारी होता है, हर डॉक्टर जो है दिल की बीमारी नहीं होता, हर डॉक्टर गायनोकोलॉजिस्ट का नहीं होता, हर डॉक्टर किडनी का स्पेशलिस्ट नहीं होता, हर डॉक्टर सर्जन नहीं होता, हर डॉक्टर सर्जन में भी कई किस्म के सर्जन होता है, ऑर्थो सर्जन, जनरल सर्जन, यूरो सर्जन, न्यूरो सर्जन, ईएनटी सर्जन। तो सबसे दुर्भाग्यपूर्ण है जो उन बच्चों को जो मौत हुआ, ये एक दुर्भाग्यपूर्ण है। और उससे मतलब 1 साल 1.5 साल पहले गुजरात की फार्मा कंपनी अफ्रीका में सैकड़ों बच्चों की मौत हुआ था। याद है? याद करना। और बच्चों को तो कफ सिरप देना भी नहीं चाहिए। बच्चों को इनहेलेशन
यानी कि गर्म पानी का भाप, और बड़ों को भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना चाहिए कि कफ सिरप को लेना नहीं चाहिए। कफ सिरप कुछ लोग जो है एक नशे के तौर पर इस्तेमाल होता है। कफ सिरप एक हानिकारक है। दोस्तों, मैं बहुत सरल तरीके से आपको समझाने की कोशिश कर रहा था और मुझे ऐसे लगता है कि आपको समझ में आया होगा। अगर नहीं समझा तो मैं अगले वीडियो में समझाने की कोशिश करूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिएगा बेरोक टोक। बेरोक टोक एक सरल तरीके से आपको समझाने का कोशिश करेंगे हर मामले में। बहुत बहुत धन्यवाद।